लीव माय कब नहीं पूरा प्यार के कहानी कितना क्या लगा रखा है हाँ? मुझे ठोकर मार दी क्योंकि मैं तुम्हारे लिए गरीब था। मुझसे शादी कर दी तो किराए के घर में रहना पड़ता ना। मेरी सैलरी सिर्फ 15,000 रुपए है। ईएमआई भरते भरते मैं बूढ़ा हो जाऊंगा। मेरे साथ रहना नर्क से भी बदतर है हाँ? कितना दीवाना मैं आज भी वही गरीब हूँ। इतनी तुम